खून खौलेगा रे तेरा। आखिर कब नया व्लॉग बनाएगा? तो बात करते हैं होनेड वाटरफॉल की। ये किशकाल से लगभग 15 किलोमीटर की दूरी पर है। अब आप पूछोगे कि जाना कैसे है। या तो आप बाइक से जा सकते हैं या कार से भी, और आपको कुछ ज़्यादा ही तूफानी करना हो तो आप पैदल भी जा सकते हैं। तो अपन जा रहे हैं बाइक से। हाँ तो जनता, अब इतना दूर आ ही गए हो तो सस्ता सिनेमैटिक शॉट ही देख लो। देखो भाई साहब, आगे टोल प्लाजा है तो टिकट कटाना ना भूलें। प्रो टिप, यहाँ आके आपको अक्षय कुमार बनने की जरूरत नहीं है। बरसात का दिन है, आपको कभी भी महंगा पड़ सकता है। Yo solamente pienso en ti. Yo solamente pienso en ti. अब ये जगह देख के आपको आने का मन करेगा तो आप जरूर आइए, पर ये सब मत करिए। Ready?